देशव्यापी सेल ब्रॉडकास्ट परीक्षण करुछि एनडीएमए मेसेज को अणदेखा करने को टेलीकॉम विभाग देइछि सूचना। विपर्जय समय लोकों को सठिक सूचना देवा जांच करा जाउछि। मोबाइल फोन को एक जरूरीकालीन नोटिफिकेशन सह जोर रे शब्द किंबा वाइब्रेशन होउछि। अलर्ट मेसेज देखि केही व्यस्त किंबा विब्रत किंबा भयभीत न हेबाकू सरकार पक्षरु परामर्श दिया जाइछि। देशव्यापी सेल ब्रॉडकास्ट परीक्षण करुछि एनडीएमए मेसेज को अणदेखा करने को टेलीकॉम विभाग तरफ सूचना मिली। विपर्जय समय लोकों को सठिक सूचना देवा जांच करा जाउछि एवं वर्तमान एई नोटिफिकेशन को किंबा मेसेज को केही गुरुतर सह न नेबाकू कहा जाइछि टेलीकॉम विभाग तरफ। सहयोगी लक्ष्मीनारायण नंद अच्छे आम फोन लाइन में। लक्ष्मी किसी समय पर जो वाइब्रेशन कि जो नोटिफिकेशन साउंड समस्त को व्यस्त विब्रत कर देइथिला कि हठात एमिति गोटे मेसेज काहे की निश्चित भाव में देखो बंदिता प्रत्येक नागरिकों मोबाइल को जो प्रेसिडेंशियल अलर्ट ना गोटे मेसेज आसूला सहित गोटे अजब प्रकार शब्द गोटे साइरन सहित मेसेज आसाला। मेसेज को नहीं अनेक द्वंद्व पड़ते कहीं मेसेज आसी मेसेज लिखा जाता भारत यार नागरिक मान त्वरित विपर्जय सतर्कता सेवा प्रदान करने स्वदेशी प्रजुक्ति विद्या व्यवहार कर सेल ब्रॉडकास्ट आरंभ कर सचेतन नागरिक सुरक्षित देश। ये वार्ता पाइबा पर जनसाधारण कौन कार्यानुष्ठान आवश्यक नहीं। यह एक परीक्षामूलक वार्ता गृह मंत्रालय यही भाव में इंग्लिश एवं ओडिया अर्थात जो जो राज्य भाषा कथित भाषा अनुसार से भाषा मेसेज कर इंग्लिश को कमन रखा एवं प्रत्येक राज्य जो कथित भाषा से भाषा मेसेज गुड़िक जाइए। एक आम कह जो मैंने पूर्वर गतकाली जो मेसेज आसाला जो मैंने पढ़ी ना से आज मेसेज टी अजब लगुथाई पारे भयभीत द्वंद्व सृष्टि करुथाई किंतु आम कही रखा चाहिए आम दर्शकों को गतकाली एने गोटे मेसेज आसीला गतकाली जो मेसेज आसाला एनडीएमए जो मेसेज पठेला नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो मेसेज पठेला सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट ऑन 2 मई 2026 इन योर एरिया अर्थ डू नॉट पैनिक अर्थ एथि पैनिक होगा कौन आवश्यक ना एमती गोटे मेसेज आस गतकाल सूचना था आज से मेसेज आसी मेसेज बाबद आम कथा दर्शक जनवाक चाहिए ताहले आज परीक्षण यह आशा करा जो परीक्षण पूर्ण मेसेज आसी केवल दिल्ली एनसीआर समेत राज्य और केन्द्रशासित अंचल राजधानी में परीक्षण कर अलर्ट संकेत रही अर्थात आपण फोन साइलेंट थे हठात एक जोरदार साइरन अजब शब्द सहित साइरन बाजी पारे थरी पारे मोबाइल भाइब्रेट पारे निर्दिष्ट वार्ता पाइबा कौन आपण स्क्रीन रे यहीपर एक वार्ता आसीपे यह जातीय बेतार जरूरीकालीन सतर्कता प्रणाली एक परीक्षण अटे कौन पदक्षेप देवा आवश्यक एमिति गोटे मेसेज एमिति गोटे वाइब्रेशन किंबा अलर्ट कला भलिया एमिति गोटे मेसेज काहे की निश्चित भाव देखो जितेबाला अनेक समय भारत सरकार तरफ सरकार तरफ कौन एनडीएमए तरफ जब सूचना दि जाए ताहले आप देखी जानतर अजाणत आप मोबाइल देखी पार्टी अवॉइड कर पारती किंतु एभली मेसेज आसवा द्वारा आप मोबाइल को देखा बाध्य हे जब आप मन थी 4-5 वर्ष पूर्व फेरी जा कोरोना समय कथा को मन पकेवा कोरोना समय भाव में मेसेज ब्लिंक होता मेसेज अलर्ट मेसेज आसूला एवं परीक्षामूलक भाव में स्वदेशी ज्ञान कौशल ये गोटे मेसेज को टेस्ट कर प्रत्येक नागरिकों मोबाइल को पठा जाए गोटे अलर्ट कर आप मोबाइल बंद था आपण मोबाइल बंद माने आपण साइलेंट था कि मोबाइल रिंगिंग मोड न था तापर भी एभली मेसेज आसो अर्थात जरूरीकालीन परिस्थिति जदि कौन सरकार तरफ गोटे गुरुत्वपूर्ण मेसेज नागरिकों को दबार अच्छी ताहले एभली रंग में मेसेज दिया प्राकृतिक विपर्जय कथा कहतु व्यक्ति कथा कहतु कौन गोटे बड़ खबर कहतु कौन अलर्ट कहतु यही समय जो जेकोसी मेसेज को जब आप नागरिकों बारे पहुंचाइबार अच्छी यही पंथा हम ना आपणकर मोबाइल देखा बाध्य हे जो पर्यटन से मेसेज को आप रेस्पॉन्ड करना से पर्यटन आपंकर मोबाइल ये शब्द सृष्टि कर मेसेज जरूरी सूचना लोक पहुंचा जापर तेणु यह एक परीक्षण कराइला नो पैनिक अर्थात कौन पैनिक हबार कौन आवश्यक ना यह आम दर्शकों जनवाक चाहिए ये मेसेज सरकार तरफ गोटे अलर्ट मेसेज रही कौन पैनिक कौन भयभीत हबार कौन आवश्यकता ना।
बिल्कुल विपर्जय समय लोक मानकु सठिक सूचना देबाकू एमिति गोटे जांच करा जाइछि कि किपरि लोक मानकु अलर्ट रखा जाई पारिबो इमरजेंसी अलर्ट जहा क्रम रे से माने विपर्जय नै कि अवगत मध्ये होई पारिबे जरूरीकालीन नोटिफिकेशन सह जोर रे शब्द किबा वाइब्रेशन रो ये अलर्ट किछि समय पई गोटे पैनिक सिचुएशन लोकन को भीतर आनिथिला किंतु एको नै विभाग पक्षरु क्लियर करा जाइछि एनै कोनोसी भयभीत हेबा कथा नुहे या गोटे जांच करा जाउछि अलर्ट मेसेज जरिया रे गोटे जांच करा जाउछि। धन्यवाद लक्ष्मी। बंगोपसागर